नमस्कार दोस्तों, देखिए कितना अच्छा मौसम है और सामने सूरज की किरणें ढलती हुई शाम का समय है और हम मौजूद हैं भरतपुर के पीर नगर गांव में। पीर नगर गांव में आपको बताता हूं, यहां पर एक अच्छा व्यापार और उद्योग केंद्र खुला है। यहां के एक फौजी भाई ने, फौजी गॉट फार्म हाउस से, गॉट फार्म मतलब यहां पर बकरा बकरी फार्म होता है। तो आज हम आपको लेके चलते हैं फार्म में। देखिए आपको नज़ारे दिखाते हैं। यह भरतपुर से 7 किलोमीटर दूर है पीर नगर गांव में। पीर नगर गांव में एंट्री करने से पहले ही यह फार्म हाउस है। तो आज आपको दिखाते हैं हम। ये देखिए, तो हम आपको आज इस फार्म हाउस के ऑनर फौजी साहब से मिलाते हैं। नमस्कार सर। नमस्कार साहब। तो आज आप हमें बताइए कि आपके पास कौन कौन सी नस्ल की यहाँ पे बकरे बकरियाँ हैं और क्या उम्र है। तो चलते हैं अभी हम सबसे पहले तो इनको दिखाते हैं। ये देखिए आप, अभी ये अपना भोजन करके आ रही हैं फील्ड से। जंगल में चल के आई हैं और ये सब सिरोही नस्ल की हैं। इसमें कुछ एक कोटा नस्ल के भी हैं। अच्छा, तो आप मेरे को एक बार बताइए कौन कौन सी नस्ल है यहाँ पे मौजूद। अभी ये सिरोही नस्ल की, तो ये है आपकी सभी। ये सिरोही नस्ल है। इसकी पहचान कैसे होती है सिरोही नस्ल की? सिरोही नस्ल ये स्पॉट में होती है। ओके। और ये कलर है, इस कलर में ये दो ही कलर है इसके। ओके। हाँ, ये सिरोही नस्ल है। हाँ, ये सिरोही नस्ल है और ये सिरोही नस्ल है। ये दोनों, और इनकी पहचान है, ये तो स्पॉट में होता है, दूसरे इसके कान पान के पत्ते की तरह चौड़े होते हैं और लंबे होते हैं। ओके ओके ओके। हाँ। ये कितने वजन तक हो जाती हैं और क्या उम्र रहती है इनकी? इनका वजन, बकरी का वजन 65 से 70 केजी तक भी होता है। और बकरा तो इसका 1 क्विंटल तक भी जाता है। अच्छा। हाँ, 1 क्विंटल से भी ज़्यादा भी जाता है। हाँ, और हाइट इसकी 44 इंच तक हो जाती है। ओके। हाँ। तो आप देख रहे हो यहाँ पर काफ़ी तादाद में बकरे बकरियां हैं। ये बकरा है ना? सिरोही बकरा। ये जो बच्चा है जी, ये 6 महीने का बच्चा है। ओके। ये देखो इसकी हाइट, समझ, ये बच्चा कम से कम 1 क्विंटल तक जाएगा। 1 कुंटल तक जाएगा। 1 क्विंटल तक जाएगा। अभी आप अपना दंत है। अभी आप अपना एड्रेस बताइए कहाँ पे, यदि कोई खरीदने के लिए आए इसे। ये राजस्थान में भरतपुर जिला है जी। और भरतपुर से 7 किलोमीटर दूर पीर नगर गांव के अंदर है। ओके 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 ओके। गांव के पास ही है। ग्राम पंचायत गामड़ी में पड़ता है। तो आप यहाँ पे बकरा खरीदने के लिए आ सकते हैं यहाँ पे। बकरी भी बकरा भी, जो भी जैसी चाहो, बच्चा भी। ओके। हाँ, जो भी लेना चाहे उसको हम अवेलेबल माल ओके, थैंक यू। प्रोवाइड करा देंगे। ओके।